लो, ये सबसे बेस्ट सुविधा है केदारनाथ आने के लिए। इसका 2 महीने पहले रजिस्ट्रेशन होता है, बुकिंग होती है और बुकिंग करा लीजिएगा तो बहुत ही आराम हो जाएगा। देखिए यहाँ पे लोग कर रहे हैं, यही उस पर कुछ लोग बैठे भी हैं। यहाँ से और यहाँ के लिए उड़ान यहाँ से